गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आज बड़े दिन के बाद मैंने डोमिनो पिज़्ज़ा से पिज़्ज़ा ऑर्डर है। मिडनाइट ये जो है क्या नाम फार्म हाउस है और ये इसका 449 का भी छोटा कर दिया इन्होंने। और इसमें ये जो बॉक्स है छोटी सी बॉक्स है, इसकी कोरुगेटेड बॉक्स है, मैक्सिमम 3-4 रुपये कुछ होगा। उसके लिए इन्होंने लगाया है 19 रुपये। उसके बाद फिर GST। पहले डब्बा भी बड़ा था, अभी बड़े दिन के बाद भी लेके आए हैं। अभी सारे चीज़ चेंज है, पतला सिपर है। मतलब किस तरह से लूटते हैं कस्टमर को, इसलिए तो मार्केट थोड़ा डाउन हो रखा है मुझे लग रहा है ऐसे। कि जिस तरह से अभी या तो ये देखिए, और बॉक्स मतलब ये नाम से इसका मतलब ऐसा थोड़ी है कि 19 रुपये ये पैकिंग है यार। पहले नहीं लेते थे ना, बिल्कुल इतना थोड़ी लेते थे 19 रुपये। देखो चलिए ऐसा डाल लें नहीं, ऑर्गन ऑर्गन। चलो जो भी गान है डाल लो। ये देता है ये